I'm kind of glad you didn't pick up. I kind of just called to hear your voice. I miss you. I've been thinking about you, and I've been thinking about our love and how much I miss you. जनाबे अली, ये तो हो गया मॉडर्न लेक। अभी हम जा रहे हैं आगे सैफुल्ला लेक है, यहीं से थोड़ा आगे है। मौलवी साहब है जी, ये हमारे रास्ता आगे मुझे तो कुछ बहुत ही का लग रहा है। देखते हैं कैसा, दिखाते हैं आपको रास्ता। छिक गया है इसमें। अल्लाह, इधर तो पानी ही पानी, काश ब्लू है पानी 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 पानी, और दिल भी सानी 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 सानी। देखते हैं आगे क्या सीन बनता है। ये जनाबे अली हम निकल रहे हैं झील सैफुल्ला की तरफ, और ये व्यू है, ये रास्ता है। साहब हमें बता रहे हैं कि जनाब सैफुल्ला झील जो है वो मॉडर्न से ज़्यादा खूबसूरत है। तो देखते हैं मौलवी साहब के दावे में कितनी सच्चाई है। बस ये पास ही पूरे लोग आते हैं मॉडर्न तक, और मॉडर्न को देख के ना बस कर जाते हैं। आगे सैफुल्ला तक कोई कोई जाता है, जिसको मौला तो फीक दे। काश हम इसके करीब जा सकते तो लाजमी जाते, लेकिन नहीं जा सकते। ये जनाब हम पहुंच आए हैं सैफुल्ला झील, जो कि ऑलमोस्ट 3 to 5 मिनट्स की ड्राइव है। यहाँ मोहम्मद टीम से क्या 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 नाम, मॉडर्न लेक से जनाब। सॉरी मैं जो है ना वो नाम भूल गया हूँ उसका। तो ये झील जनाब, इसका पानी वाह माशाल्लाह। आगे ट्रैक भी बड़ा मजे का है। ओह, ट्रैक ने तो लगता है कि हमें उतरना पड़ेगा मुझे यहाँ से। चलो जी, यहाँ से मैं करने लगा हूँ ड्राइव। अभी देखते हैं आगे क्या बनता है, या तो कुछ ना कुछ तो होगा।
और एक आबशार आ रही है बड़ी प्यारी। ये सैफुल्लाह लेक का ये व्यू चेक करेंगे। Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. अच्छा जनाब, हम यहाँ पर आए थे तो सामने हमें ना एक आबशार नज़र आई है, वो ऊपर। वहाँ जाने के लिए हमें समुंदर पार करना पड़ेगा, ठीक है। और ये हमारी सवारी, ये यहाँ से हम जाएंगे पार और उसके बाद फिर आगे से आबशार की तरफ देखते हैं कितना टाइम लगता है। सिर्फ ये बॉर्डर क्रॉस करना है उस तरफ जाने के लिए, क्योंकि हमने वो ऊपर वही आबशार है ना, ये देखनी है। यहाँ जाने के लिए हमें ये क्रॉस करना पड़ रहा है। ये हम आ गए हैं जी इस साइड पे। चलिए वैसे आज हमारा हाइकिंग का कोई मूड नहीं था बिल्कुल भी, और ना कि प्लान में था, लेकिन ये आबशार देखी है तो अब हमें कीड़ा हो रहा है कि जनाब आबशार देखनी है। तो आबशार देखने के लिए हमें हाइक करनी पड़ेगी। अब ये हमारी अपनी हिम्मत है कि कितनी से तो लग रही थी कोई 10 मिनट लगेंगे, लेकिन यहाँ आके लग रहा है यहाँ आके हमें लग रहा है कि टाइम लगेगा, क्योंकि वो आम जा रही है वो अधिक जैसे। लेट्स सी हाउ मच टाइम इट टेक्स। तो रह के पानी यहाँ से पी के चलते हैं, क्योंकि हमने बेवकूफ़ी किया, बोतल कोई नहीं रखी पास अपने ना, कुछ भी नहीं है। तो ये पानी साफ आ रहा है, कि बहता हुआ पानी कभी गंदा नहीं होता। तो यहाँ से पानी पी के तो आगे निकलते हैं। या अल्लाह, जनाब ट्रैक है हमारा। ट्रैक क्या जुगाड़, ये पत्थरों के ऊपर से होते हुए वो वहाँ तक हमने पहुँचना। आधा रास्ता हो गया जनाब। ये सामने आबशार नज़र आ रही है। आबशार को देख के तो हमारा और जी ललचा रहा है। पहुँचते हैं अभी इसके पास। ये हम पहुँच गए आबशार पे। तकरीबन 10 to 15 मिनट्स की हाइक थी और ये आबशार वाटरफॉल बहुत खूबसूरत। और यहाँ से मैं दिखाता हूँ व्यू आपको। ये जो नज़र आ रहा है ये मॉडर्न लेक है, और यहाँ से इस साइड पे है सैफुल्लाह लेक। अब हम चलते हैं वो ऊपर जो भाई खड़े हैं ना वहाँ पे, ये वाला हमारा ट्रैक। पानी की जो छींटें पड़ रही है ना, बिल्कुल बंदे को ताज़ा दम कर देती हैं, सारी थकावट दूर हो जाती है। ये जनाबे वाली आबशार है ये, जिसको देखने के लिए हम आए हैं इतनी दूर से। ये आवाज पानी की आपको आती होगी, मेरी बोलने की आवाज नहीं आती होगी। ये और यहाँ से अगर मैं दिखाऊं तो ये सैफुल्लाह का मंदिर बिल्कुल। ये यार ये पानी के जो छींटे पड़ रहे हैं ना हमारे ऊपर, ओए ओए ओए, अब ये जो रेनबो बन रहे हैं यहाँ पे, ये वाटरफॉल के पानी की वजह से।
भाई इससे ज्यादा नहीं रुक सकती। ऐसा तो जनाब अभी हम आए हैं वापस यहाँ पर मोहम्मद लेक पे। आप मॉडर्न लेक, सॉरी यार मैं नाम भूल जाता हूँ बार बार। तो ऊपर आबशार से हमारा प्लान था ऐसे यहाँ पर नहाने का मॉडर्न में, लेकिन आबशार ने इतना ठंडा किया ना कि नहाने वाला कीड़ा खत्म हो गया। यहाँ पर अभी हम पकोड़े और अंडे फ्राई करवा रहे हैं गर्मा गर्म। ये है उस्ताद। ये हमारे पकोड़े फ्राई हो चुके हैं। नुमान भाई ने खुद फ्राई किए हैं जी पकोड़े। अब पकोड़े इतने ज़्यादा मज़े के ना, मैं तो आपको रेकमेंड करूंगा कि अगर आप इधर आए तो यहाँ से ये पकोड़े लाजमी खाएं। नुमान भाई आप क्या कहते हैं, पकोड़े कैसे हैं? यार कसम से चासा आ गया बाबू। मैं बता रहा था अभी तो ये कि इतनी मतलब दूर आ गए, बंदा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होता कि इतने मज़े की चीज़ मिलेगी। चासा आ गया बाबू। सीन कुछ इस तरह है कि हम आ गए हैं मॉडर्न से वापस, और अभी यहाँ पर हमें सुबह चचा एक ने बताया था कि ग्रीन टॉप को कोई रास्ता जाता है। अब हम ग्रीन टॉप जाएंगे जहाँ से कलाम पूरे का व्यू आता है। वो व्यू लेकर तो आगे का रास्ता फिर देखते हैं कि हमारा क्या बनता है। अभी आपको दिखाते हैं रास्ता भी और ग्रीन पॉइंट भी। रोड जनाब जा रहा है ग्रीन टॉप को, ये वाला रोड तो बड़ा मजे का लग रहा। ये साथ से हमारे दरिया गुजर रहा है, ऊपर पहाड़। वाह जी वाह। अभी देखते हैं कि ग्रीन टॉप है कैसा। चलिए हम पहुंच आए हैं यहाँ पर ग्रीन टॉप पे, और यहाँ से क्या मजे का व्यू है। नीचे गाड़ियों वाले खड़े हमारी शक्लें दे रहे थे कि भाई ये एक मोटरसाइकिल पे किधर दो बंदे बिठाए हुए। हमारे काम ही उल्टे हैं, अब क्या करें। दैट इज ग्रीन टॉप। और यहाँ से मैं आपको व्यू दिखाता हूँ। वाह, ये जो नजर आ रहा है आपको, ये सारा कलाम सिटी है। बहुत स्टीप रोड थी, 10-15 मिनट का ही है ना वो ड्राइव। अच्छा गाइस, सीन ये है कि अभी हम ग्रीन टॉप से तो आ गए वापस। तो अभी हमें किसी ने पता नहीं बताया था या शोशा छोड़ा था, क्या सीन है कि कुमराट वाला रोड जनाब अली बंद है और हमारे लिए थोड़ा सा मसला बना दिया है। अभी हम जा रहे हैं उतरोर वैली की तरफ, वहाँ से हमें कंफर्म होगा कि भाई रोड का क्या सीन है, हम जा सकते हैं या नहीं जा सकते। तो देखते हैं क्या भी जुगाड़ लगता है नहीं लगता। ये जनाब रोड है उतरोर का। अभी उतरोर वैली से हमारे और भी बड़े काम है, क्योंकि जो 2-3 जगह हमने, बल्कि 4 जगह हैं। एक गबरार वैली है, एक है शाहीबाग
एक कुंडोल लेक है और एक है स्पिनफोर लेक। ये चारों जगहों का जो बेस कैंप है ना वो उतरोर है। उतरोर से हमारा रिश्ता ख़त्म नहीं होने वाला बल्कि अभी तो शुरू हुआ है। तो अभी देखते हैं उतरोर से आगे हमारी मंजिल कहाँ पर है। यहाँ पर भी रात का खाना इस वक्त खा रहे हैं हम। उतरोड़ बाजार में एक होटल है जिसके ऊपर हमने कैंप लगाया हुआ है और यहाँ पर अभी हम खाना खा रहे हैं। बाकी आपसे कैंप में मिलते हैं जाके। So guys, that was all about today। आज हमने ये कुछ देखा है, जो कुछ आपको हमने दिखा दिया। अभी कल का हमारा प्लान है कि इंशाल्लाह यहाँ से जाएंगे कुमराट, और कुमराट का पहले ही बंदों ने हमें बता के ना तो कर दी है कि रास्ता बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। तो हमें आपको पता है जिस तरह चुफेल वाला कीड़ा आया हुआ था, तो कीड़ा फिर से आ गया कि भाई जिस तरह का भी है हमने पहुंचना और करना है, ठीक है। क्योंकि अब हम आ गए उतरोड़ में, तो देखते हैं सुबह क्या बनता है। प्लान तो यही है कि सुबह हम तकरीबन 6 बजे यहाँ से निकल जाएं, लेकिन सुबह की सुबह देखेंगे। अभी के लिए हमें इजाज़त दें। अल्लाह।